अच्छा, बैंक ऑफ कनाडा की आज साल की पहली पॉलिसी रिव्यू मीटिंग थी और उसमें उन्होंने एक्सपेक्टेशन के मुताबिक रेट्स जो है वही बरकरार रखे जो कि पहले थे 5%। और ये प्रीटी मच एक्सपेक्टेड था मार्केट में, तकरीबन तमाम इकोनॉमिस्ट की यही प्रेडिक्शन थी, तो कोई सरप्राइज़ नहीं है इसमें। लेकिन इस बार जो उनकी टोन थी वो काफ़ी डविश थी। डविश से मुराद ये है कि अगर हम उनकी पिछली जो पॉलिसी रिव्यू मीटिंग्स हैं उनको उनकी स्टेटमेंट उठा के देखते हैं तो पिछली स्टेटमेंट्स काफ़ी हॉकिश होती थी, काफ़ी एग्रेसिव होती थी। यानी कि वी विल कीप द डोर्स ओपन फॉर पोटेंशियल रेट हाइक्स इन द फ्यूचर, वी विल बी डेटा डिपेंडेंट, इस तरह की टोन होती थी उनकी। लेकिन इस बार ऐसा कुछ नहीं था, यानी कि डविश टोन थी। और उनकी जो रिपोर्ट है जो मैं भी पढ़ रहा था, तकरीबन 50 से 60 पेज की PDF है, उसमें उन्होंने वो तमाम चीज़ें लिखी हैं कि भाई रियल GDP नेगेटिव है और कंसिस्टेंटली नेगेटिव है, ग्रोथ स्टॉल हो चुकी है, जॉब्स जो हैं वो उस हिसाब से नहीं आ रहे हैं जिस हिसाब से पॉपुलेशन ग्रोथ हुई है, और पॉपुलेशन ग्रोथ की वजह से जो रेंटल इन्फ्लेशन है वो काफ़ी ऊपर जा रही है। फिर जो CPI प्रिडिक्शन है, जो फोरकास्ट है 2% पाने की, वो तो 2025 तक नहीं हो रही, यानी कि 2025 में भी जो उनकी प्रोजेक्शन है वो 2.1% है। एंड दैट इज़ ऑल फोरकास्ट, इट कैन चेंज एनी टाइम। और जो ग्लोबल डायनेमिक्स हैं, यानी कि ग्लोबल ग्रोथ भी डिक्लाइन हो रही है, चाइना, US, यूरोप, तमाम कंट्रीज, US की तो खैर इकोनॉमी थोड़ी सी भी रेजिलेंट है, लेकिन रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड इज़ शोइंग इकोनॉमिक डिक्लाइन। फिर जो इश्यूज़ आ रहे हैं रेड सी के अंदर, दैट इज़ गोइंग टू पोटेंशियली पुट प्रेशर ऑन ऑयल प्राइसेस। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो काफ़ी स्लो वीक इकोनॉमिक फोरकास्ट पेश कर रही है ओवरऑल। लेकिन जो टोन है वो काफ़ी डविश है। और उनकी रिपोर्ट में से जो सेंटेंस था कि भाई वी विल पोटेंशली लुकिंग एट फ्यूचर रेट हाइक्स, वो सेंटेंस ही उन्होंने निकाल दिया जो कि पिछली रिपोर्ट्स में मौजूद था। तो उससे ये मुझे पता चलता है कि आई थिंक दे आर ट्राइंग टू यूज़ देयर डविश नैरेटिव टू पुश मार्केट टू फ्रंट रन दैट। यानी कि मतलब ये है कि बजाय कि वो रेट कट्स अभी करें, वो मार्केट में ये सेंटीमेंट दे रहे हैं कि मार्केट खुद फ्रंट रन कर दे उसको। हमेशा मार्केट जो है वो प्राइस इन करती है किसी भी मूव को ना। तो मुझे लगता है कि दे आर ट्राइंग टू पुश दिस नैरेटिव आउट, ताकि जो इन्वेस्टर्स हैं दे ट्राई टू स्टेप इन द मार्केट एंड फ्रंट रन दैट नैरेटिव। आई कुड बी रॉन्ग, लेकिन मुझे लगता है कि स्प्रिंग मार्केट में हाउसिंग थोड़ी सी एक्सेलरेट करेगी, थोड़ी सी, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन थोड़ी सी एक्टिविटी हमें नज़र आएगी। लेकिन टाइम विल टेल। एनीवे, क्वेश्चन है तो पूछिए। पसंद आई वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।